ये देखो मैंने क्या लिया। ये है बुक माय फर्स्ट अल कुरान वर्ड्स नेचर। इसका टॉपिक है नेचर बुक का। सबसे पहले इसमें है नहर। इसको इन्होंने इंग्लिश में लिखा हुआ है, अरबी में लिखा हुआ है, उर्दू में लिखा हुआ है, तो कुरान मजीद से एक आयत का तर्जुमा भी लिखा हुआ है जिसमें ये वर्ड यूज हुआ है। उसी तरह ये भी देखो वेव, इंग्लिश, उर्दू, अरबी, एक कुरान मजीद की आयत और ये पिक्चर। ये देखो माउंटेन्स के बाद है ये फायर, डे, रेन, वाटर, सी, अर्थ, मून, सन, स्टार। फिनिश। बाय बाय।